है अमेज़न रेन फॉरेस्ट। ये सिर्फ एक जंगल नहीं है दोस्तों, ये एक रहस्यमय दुनिया है जहां अभी भी ऐसी चीजें छुपी हुई हैं जो साइंस को हिलाकर रख सकती हैं। अमेज़न का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में क्या आता है? हरे भरे पेड़, अजीब जानवर, ट्राइबल लोग। लेकिन क्या आपको पता है कि यही अमेज़न जंगल कभी दुनिया की सबसे एडवांस सिविलाइजेशंस का घर था? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। वैज्ञानिकों का मानना है कि अमेज़न में कम से कम 20 मिलियन लोग रहते थे, या आज के न्यूयॉर्क सिटी से भी ज्यादा। लेकिन फिर क्या हुआ? कहाँ गए वे सब लोग? उनकी सभ्यता का क्या हुआ? और सबसे बड़ा सवाल, क्या उन्होंने कोई ट्रेजर छोड़ा है? दोस्तों, अमेज़न रेन फॉरेस्ट इतना